नए साल के दिन अपने बेटे से यह एक काम करा दो, बेटा उन्नति के साथ आगे बढ़ जाएगा। आइए जानते हैं उससे पहले। हे माता लक्ष्मी, आपसे प्रार्थना है कि जो भी व्यक्ति इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करे उसकी मनोकामना 1 महीने में पूरी हो जाए। आपको अपने बेटे से करना यह है कि नए साल के दिन एक रोटी में अच्छी तरह से घी लगाकर उसमें एक चांदी का वर्क लगाकर और एक बर्फी रखकर और एक दूरवा रखकर अपने बेटे से काली गाय को खिला दीजिए। और जब बेटा लौटता है तो लौटते वक्त गाय के पैर की धूल लेकर माथे से लगा लेनी है और थोड़ी धूल विद्या अध्ययन करने की किताब में रख ले। यह कार्य उन्नति के साथ बेटे को आगे बढ़ता है। नया साल आने से पहले यह जानकारी सभी तक जरूर पहुंचा दीजिएगा।